باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم والمنفينا عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: فاطمة سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين، وأنها لتقوم في محرابها يصلون عليها 70,000 ملك من المقربين، وينادون بما نادت به الملائكة مريم: يا فاطمة إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. صلوات بر محمد وآل محمد. حضرت ختمی مرتبت علیہ وآلہ الصلاة والسلام کا ارشاد گرامی ہے حضرت صدیقہ طاہرہ کے سلسلے میں. فرماتے ہیں: فاطمۃ سیدۃ نساء العالمین. فاطمہ سیدہ ہیں، سردار ہیں دنیا کی تمام عورتوں کی. من الاولین والآخرین، ازل سے لے کے ابد تک، اول سے لے کے آخر تک. دیکھیے، جب تک ہم آپ اپنی اوقات نہیں سمجھیں گے، تب تک اہل بیت کی عظمت کا اندازہ صحیح ڈھنگ سے نہیں ہو سکتا. بہت سے لوگ ہیں، ماشاءاللہ اس میں مسجد ہے، نماز کی جگہ ہے، عبادت کی جگہ ہے، سبھی عبادت گزار ہیں، لیکن کیا ہم لوگوں میں کوئی آدمی ایسا ہے بوس کہ جو گارنٹی کے ساتھ یہ کہہ سکے کہ ہمارے اعمال اس طرح کے ہیں کہ اللہ کو تو جنت ہماری نماز کے بدلے میں دینا ہی پڑے گی؟ ہے کوئی آدمی؟ ہم اپنے عمل کی بنیاد پر جنت کے لیے کلیم نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ اس لیے کہ نہ ہماری نماز ڈھنگ کی ہے، نہ ہماری تلاوت ڈھنگ کی ہے، نہ ہمارا روزہ ڈھنگ کا ہے، نہ ہماری عبادت ڈھنگ کی ہے. اس پورے مجمع میں اپنے کو الگ کر کے نہیں، اپنے سے بھی سوال ہے، انکلوڈنگ مائی سیلف، ہے کوئی آدمی کہ جو گارنٹی کے ساتھ کہہ سکے پوری زندگی، آپ 50 سال کے ہیں، آپ 60 سال کے ہیں، آپ 40 سال کے ہیں، پوری زندگی کا سوچ کے بتائیے 2 رکعت نماز ایسی کہ جس میں اللہ اکبر سے لے کے السلام علیکم تک 2 رکعت نماز اپنی ہم سوچ لیں، ایسی ہے کسی کے پاس جس میں اللہ کے علاوہ کوئی خیال نہیں آیا؟ ہمارے آپ کے پاس تو 2 رکعت نماز نہیں ہے، کس بات پر ہم کلیم کریں گے کہ ہم کو جنت مل جائے؟ کس بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں صاحب ہم نمازی ہیں، ہم کو ملنا چاہیے؟ جبکہ یہ روایت ہے کہ اگر کوئی آدمی واقعی 2 رکعت نماز پڑھ لے سارے گناہ معاف، اس میں بھی کوئی شک نہیں، یہ روایت موجود ہے. لیکن کیا ہم لوگوں نے پڑھی آج تک؟ ہم کو آپ کو تو چھوڑیے، بڑے بڑے بزرگ کوئی عالم تھے، نجف اشرف کی بات ہے، تو انہوں نے جب یہ روایت پڑھی تو سوچا کہ لاؤ 2 رکعت پڑھی جائے پورے انتظام کے ساتھ. کہاں پہنچے؟ ظاہراً مسجد کوفہ میں، جو وہاں نماز پڑھیں گے اور پورے ڈھنگ کے ساتھ، سارے مستحبات کے ساتھ، پوری تیاری کے ساتھ. جیسے اللہ اکبر اچانک دماغ میں آ گیا، جیسے اس وقت میرے ساتھ ہوا ہے، رکوع میں جا رہے ہیں، سجدے میں جا رہے ہیں، ہمیں یہ سب تو ٹائلس لگ گئی، یہ کیوں چھوٹا ہے؟ اچھا شاید ہو رہا ہو، نماز ہو رہی ہے، اتنا بہترین جو ہے سورہ جمعہ قبلہ پڑھ رہے تھے، وہ بھی مزہ آ رہا تھا، مگر یہ بھی یار ہر طرف ہے، یہ کیوں چھوٹا ہے؟ تو وہ انسان کی فطرت ہے نا، شیطان گھس جاتا ہے. اب وہ جیسے ہی انہوں نے کہا اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم، دماغ میں آ گیا مسجد کوفہ میں گنبد نہیں ہے،
مینار نہیں ہے. اگر گنبد بنوایا جائے تو کتنا لگے گا؟ اہدن الصراط المستقیم. فلا مستری اگر ہوگا تو وہ زیادہ بڑھیا صاف کام کرتا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اگر بغداد سے سامان منگوایا جائے تو سستا پڑے گا. سبحان ربی العظیم. وہ مسجد بن رہی ہے, نماز ہو رہی ہے, ادھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, نماز تمام ہوئی, مسجد کا مینار اور گنبد بن کے تیار ہو گیا. ہم لوگ چاہ کے بھی دو رکعت نماز ہمارے اکاؤنٹ میں بولیے نہیں ہے. یہ ہماری نماز کا حال ہے. یہ ان لوگوں کا حال ہے جو باقاعدہ پڑھتے ہیں, پابندی سے پڑھتے ہیں, پیشانی کا گھٹا ہے. کچھ تو وہ لوگ ہیں کبھی پڑھا کبھی نہیں پڑھا, اور پڑھ بھی کیسے رہے ہیں وہ بھی دیکھ لیجیے آپ. اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ. استعین. اہدنا الصراط. دیکھا ہے نہیں دیکھا اس طرح کی نماز؟ اے قرآن کہتا ہے فویل للمصلین الذین ہم عن صلاتہم ساہون. ویل, اللہ کی مار پھٹکار ان لوگوں کے لیے جو اپنی نماز میں غفلت برتتے ہیں. یہ ہے نماز کا حال. تو اچھے برے ہم لوگوں کے سب کی نماز کی اوقات آ گئی ہے. اب آئیے صاحب, قرآن مجید کی تلاوت, اللہ اکبر, ایک ایک حرف معجزہ, ایک ایک آیت معجزہ, زبر زیر معجزہ. پڑھنا تو چھوڑیے, سننے تک کا ثواب ہے ہر ہر لفظ کے اوپر. روایت حتیٰ کہ, چلیے میں ایک سوال آپ سے کر لوں, فرض کیجئے جو ہے وہ بیٹا مسلمان ہو گیا, مسلمان ہی نہیں ہو گیا, قم میں دو دو بیٹے پڑھ رہے ہیں. یہ صحیح بات کہہ رہا ہوں میں, بالکل سچی ہے. ایک تو جو ہے وہ اس نے جاب کر لیا وہاں سحر ٹی وی میں, ریڈیو تہران, دوسرا بھائی قم میں پڑھ رہا امامے کے ساتھ, ابا ابھی پرانے اسی مذہب پر ہیں, نام نہیں معلوم, رام لال رام یال کیا جو بھی ہوگا اللہ عالم. اب یہ مر, اچھا اور یہ دونوں بیٹے پڑھے لکھے ہیں, تو باوجود اس کے کہ باپ شیعہ نہیں ہے, مسلمان نہیں ہے, خدمت گزاری بھی کرتے ہیں, آتے ہیں جاتے ہیں, سمجھتے ہیں بوجھتے ہیں, لینا دینا, کھاتے نہیں باپ سے, لیکن بقیہ ساری خدمت. اب وہ باپ مر گیا, بیٹا پہنچا معصوم ہے قم کے روضے میں, دوسرا پہنچ گیا مشہد مثلاً, وہاں خبر پہنچی, کل لگا یار کچھ بھی ہمارے باپ تو تھے نا, آؤ بیٹھتے ہیں قرآن پڑھتے ہیں. ایک بیٹا جو ہے معصوم ہے قم کے روضے میں قرآن پڑھ رہا ہے, ایک بیٹا امام رضا علیہ السلام کے روضے میں قرآن پڑھ رہا ہے. یہ دو دو بیٹوں کی تلاوت باپ کو فائدہ پہنچائے گی نہیں پہنچائے گی؟ سوال ہے جی, نہیں پہنچائے گی. آپ کا کیا خیال ہے سر؟ دیکھیے انہوں نے جو بات کہی چچا نے وہ بھی اپنے اعتبار سے صحیح کہی, اس لیے کہ ان کے ذہن میں ہو سکتا ہے قرآن کی آیت ہو کہ جہاں ارشاد ہوتا ہے کہ والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات اولئک اصحاب النار ہم فیہا, واٹس میننگ آف خالدون, ہمیشہ رہیں گے. بقیہ کوئی جہنم میں ہمیشہ نہیں رہے گا, ہو سکتا ہے ہم جہنم میں چلے جائیں, بٹ اگر ایمان ہے, کفر نہیں ہے, تو جھیل کے پٹ کے پٹا کر کے, سمجھ گئے آپ, سو سال بعد, دو سو سال بعد شفاعت ہو جائے جو بھی, نکل سکتے ہیں. ہمیشہ کون رہے گا؟ کافر. ایک آدمی اور رہے گا, اس کے لیے ڈائریکٹلی تو نہیں کہا گیا ہے, مگر سن لیجئے, ایک آدمی اور رہے گا, برا تو نہیں مانیں گے, سنا دیں, ہم کسی کو جانتے تو ہی نہیں کہ کسی کے اوپر چپکے, اگر کسی کے اوپر چپکے تو جو میرے ساتھ آئے ہیں مہوا والے بیچارے, وہ اللہ انہوں نے کچھ نہیں کہا ہے مجھ سے, سمجھ گیا. اگر چپکتی ہے تو اپنے غریبان میں ہم کو جھانکنا چاہیے کہ ہم ایسے تھے کیونکہ ہمارے اوپر چپک گئی ہے. صلوات بر محمد وا, اکثر ہو جاتا ہے. دیکھیے دو جرم ہیں جو جنرلی ہم لوگوں سے ہو جاتے ہیں, ایک کا نام ہے غیبت اور ایک کا نام ہے تہمت. دو الگ الگ گناہ ہیں. یہ ہم لوگ اللہ جھوٹ نہ بلائے میں نے خود دیکھا صحیح, تو ٹھیک ہے صحیح بات کا نام تو غیبت ہے,
अगर आप गलत बोल रहे हैं तो वो गीबत नहीं, वो क्या है? वो तोहमत है। गीबत का मैटर अलग है। गीबत में भी है कि जितनी नेकियां हमने की है वो सब हमारे अकाउंट से निकल के इनके अकाउंट में चली जाएगी जिनकी हमने गीबत किया है। तो अगर कोई बुरा भला कहता है ना पीढ़ी, बुरा मत मानिए, उसको एक जो है गुलाब का फूल भेज दिए कि थैंक यू वेरी मच, आपने अपनी नमाजें हमारे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी हैं। सलवात दरबार खुद ही शर्मिंदा हो जाए। तो एक का नाम है गीबत। गीबत क्या है? गीबत वो सच्ची बात जो हमारे अंदर ऐब है आप बयान करें इस तरह के, अगर हम सुन लें तो हमको बुरा लगे, ये गीबत। मसलन एक आँख मेरी दबी हुई है, सही बात है, तो हम क्या हैं उसको क्या कहेंगे गुजराती में? इस तरह जैसे अगर कोई आदमी है तो उसको क्या कहेंगे? काना। अरे कौन पढ़ेगा जुमे के बाद मजलिस का? मौलवी काने पढ़ेंगे। गलत कहा आपने कि सही कहा? सही कहा ना, लेकिन दीन कहता मत कहो इस तरह से, ये गीबत है। तोहमत क्या है? जो ऐब नहीं है हमारे अंदर वो कहते हैं साहब के वसी हसन साहब इस तरह के हैं, ये क्या कहलाएगा? तोहमत। तोहमत के लिए रिवायत कहती है कि अगर कोई किसी पर इल्जाम लगाता है तो कल को कयामत में उसको आग के टीले पर खड़ा कर दिया जाएगा, कुछ नहीं होना, आप खड़े हो जाइए। हाँ अब बताइए जनाब, ये जो आपने जो है वो इनके लिए ये बात कही थी उसको साबित कीजिए। आप साबित कर दिए जाइए, खुदा हाफिज, आप बच जाएंगे। चूंकि वो है ही नहीं तो साबित कैसे करेंगे हैं? और जब तक साबित नहीं कर सकते तब तक रहना है आग में। तो एक कौन रहेगा हमेशा? काफिर। दूसरा कौन रहेगा? तोहमत लगाने वाला। अलबत्ता उसके लिए भी गारंटी नहीं हो सकता, जिसको तोहमत लगाई है उसको तरस आ जाए, रहम आ जाए, वो माफ़ कर दे तो वो भी बच सकता है। हमेशा कौन रहेगा जहन्नम में? सिर्फ एक। कौन? काफिर, है ना, मुशरिक। तो अब इस आयत के एतबार से चाहे जितना आप उनके लिए इसाले सवाब कर लीजिए, जहन्नम से तो निकल नहीं सकते जो आपने फरमाया। लेकिन छठे इमाम से एक रिवायत है, वो सुनिए। फरमाते हैं तिलावतुल कुरान युखफ्फुल अज़ाब अनिल वालिदैन वलौ काना काफिरैन। कुरान की तिलावत माँ बाप से अजाब को कम कर देती है चाहे माँ बाप काफिर ही क्यों ना हो। अब आपने तवज्जो फरमाई कुरान की अजमत का हाल क्या है। जैसे हमारे लिए आसमान में सितारे चमकते हैं वैसे ही वो घर फरिश्तों के लिए चमकता है जिस घर में कुरान की तिलावत होती है। हालांकि आजकल तो बहुत आसान हो गया है साहब, सारा काम धाम करने के बाद जो है वो क्या कहते हैं टीवी पे लगा दिया, मोबाइल पे लगा दिया, टहल रहे हैं सुन रहे हैं। ये थोड़ी कुरान की तिलावत है, सलावत बर मोहम्मद वाह पढ़ना है। तो जैसे सितारे चमकते हैं हमारे लिए वैसे ही वो घर चमकता है फरिश्तों के लिए जिस घर में कुरान मजीद की तिलावत होती है। एक एक हर्फ का सवाब है, एक एक आयत का सवाब है, एक एक कलमे का सवाब हो गई बात ना, ये कुरान की फजीलत। अब आइए बिल्कुल इसके विपरीत हदीसें हैं। रब्बा तालिल कुरान वल कुरान यलअनहु। इतनी फजीलत के बावजूद कुरान कहता है, वो हदीस कहती है, बहुत से कुरान पढ़ने वाले हैं जिन पर कुरान लानत करता है। रब्बा कारिइन यकरउल कुरान वल कुरान यलअनहु। बहुत सी किरात करने वाले झूम झूम के मगर कुरान उनके ऊपर, क्यों भैया? अभी तो आप कह रहे थे साहब इतना सवाब है, इतना सवाब है, इतना सवाब है, और आप कह रहे हैं साहब कुरान पढ़िए आप, बजाय सवाब के उल्टे लानत पड़ेगी आपके ऊपर। उसका जवाब आसान सा है कि जो कुरान कह रहा है अगर उस पर हम अमल न करें, हम अपने बाप की ना माने तो वो तो आग करके निकाल देता है। कहता कैसा बेटा यार, हमारी सुनता ही नहीं। तो जब हमारा बाप निकालने का हक रखता है, अल्लाह नहीं रखता हक? इसकी तिलावत से कोई फायदा नहीं, लानत इसके ऊपर। जो कुरान कहता है अगर हम उस पर अमल न करें, मसलन कुरान ने क्या कहा, कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल मवद्दत
झूम झूम पढ़िए आप इस आयत को, अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि अजरन इल्लल मुवद्दत, खूब झूम झूम पढ़िए। और उसके बाद क्या यार हर वक्त तुम लोग अली अली लगाए रहते हो, क्या हर वक्त अहले बैत करते रहते हो, अहले बैत की मोहब्बत दिल में ना हो। और इस आयत की तिलावत कीजिए, कुरान लानत नहीं करेगा तो क्या करेगा है? या पढ़िए झूम करके इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबअनकुम रिज्ज़ा अहलिल बैत, खूब झूम झूम पढ़िए और कहिए साहब अली मासूम नहीं है, फातिमा मासूमा नहीं है, हसन मासूम नहीं है, तो कुरान की आयत लानत नहीं करेगी तो क्या करेगी। बस ओहो 15 मिनट से ऊपर हो गया खाली घुमाने में। तो खुलासा कलाम ये कि अब हम अगर बैठ के गौर करें तो ना हमारी नमाज में कोई दम है, है? ना हमारे तिलावत में कोई दम है, हमारी कोई हैसियत है? वो माफ़ कर दे उस पर भी बात करूँगा, वो माफ़ कर दे वो उसका करम है, लेकिन हमारी नमाज दुआ में तिलावत में कोई दम नहीं है। सबको अपनी औकात का अंदाज़ा हो गया, हमको आपको आपको आपको। मैंने एक जुमला कहा था कि जब तक अपनी हैसियत का अंदाज़ा नहीं होगा अहले बैत की अजमत को समझ नहीं सकते हैं। हम लोगों की नमाज का ये हाल है, दुआ का ये हाल है, इबादत का ये हाल है, कुरान का ये हाल है कि पढ़ेंगे कुरान पढ़ेगी लानत है, पढ़ेंगे नमाज कुरान कहेगा वैल तुम्हारे ऊपर, जहन्नम में जाओ, ऐसे नमाज पढ़ने वाले लोग। लेकिन पैगंबर ने जो फरमाया, अब सुनिए सिद्दीक़ ताहिरा की ज़ात क्या है, अपने को समझ लिया हम लोगों ने सपने। अब रिवायत कहती है, हदीस का फ़िक्रा यह है, इसी हदीस में आगे है कि फ़ातिमतो सैयदतु निसाइल आलमीन, फ़ातिमा सैयदा हैं, सरदार हैं दुनिया की तमाम औरतों की, मिनल अव्वलीन वल आखरीन, अजल से लेके अब तक। उसके बाद पैगंबर का जुमला है वह अन्नहा लतकूमु फी मिहराबिहा, और जब फातिमा ज़हरा मिहराब इबादत में खड़ी होती है, युसल्लून अलैहा 70,000 मलकिन मिनल मुकर्रबीन, 70,000 मलक मुकर्रब फातिमा के अंदाज इबादत पर दुरूद भेजते हैं। एक तरफ हम लोगों की इबादत है, एक तरफ हम लोगों की इबादत है और एक तरफ सिद्दीक़ ताहिरा की इबादत है। वयुनादून बिमा नादत बिहिल मलाइकतु मरियमा, और उसी अंदाज से फरिश्ते फातिमा को पुकारते हैं जैसे मरियम को पुकारा करते थे, कहते हैं या फातिमतु इन्नल्लाहा अस्तफाकी, फातिमा अल्लाह ने आपको चुन लिया, वह तहर की अल्लाह ने आपको पाक व पाकीज़ा करार दिया, वस्तफ़ा की आला निसाइल आलमीन, हे फातिमा अल्लाह ने आपको दुनिया की तमाम औरतों पर मुंतखब करार दिया। कुल्लमा दखलत अलैह फातिमा कामा अलैहा रसूलुल्लाह, जब कभी पैगंबर की बारगाह में फातिमा ज़हरा आती थी, पैगंबर एहतराम फातिमा में खड़े हो जाते थे। फातिमा तो बदअतुम मिन्नी फमन अगज़बहा अगज़बनी, फातिमा मेरा जुज़ है, फातिमा मेरा टुकड़ा है। बाज़ लुगात में आप देखिएगा बिज़ा या बज़ा के मानी पूंजी के भी हैं, तो इसका मतलब होगा फातिमा मेरा सब कुछ है, जिसने फातिमा को गज़बनाक किया उसने मुझे गज़बनाक किया, जिसने फातिमा को अज़ियत दी उसने मुझे अज़ियत दी। अभी बात क्या हो रही थी, सलावात दर मोहम्मद, एक चीज पर मस्जिद में हैं आप, नमाज रोज़ा कर रहे हैं, है ना? अल्लाह इतना करीम है, बात फिर वापस चलते हैं वहाँ कि जाओ हमारे आपके पास 2 रकत नमाज ढंग की नहीं है, लिहाजा अपनी इबादत की बुनियाद पर हम क्लेम नहीं कर सकते कि हम मोमिन हैं हमको जन्नत चाहिए। किस क्लास में पढ़ते हो, तुमसे पूछ रहा हूँ, हमें चश्मे वाले तुमसे कह रहा हूँ, किस क्लास में पढ़ते हो, ये क्या? अच्छा तुम ही बताओ किस क्लास में पढ़ते हो, कॉलेज के अंदर। तो केजी से लेकर के और कॉलेज तक, ग्रेजुएशन यानी ना कॉलेज का मतलब, केजी से लेके और कहाँ तक, ग्रेजुएशन तक। कभी ऐसा हुआ कि टीचर ने, सर ने, बॉस ने, मैम ने आपको आपकी आंसर शीट पकड़ा दी हो कि लो भाई जाओ
खुद ही जांच लो, खुद ही अपना नंबर दे लो। ऐसा हुआ कभी आपके साथ? आपके साथ? आपके साथ नहीं ना। लेकिन लेकिन अल्लाह इतना करीम है, इतना रहीम है कि कुरान कहता है इकरा किताबक, पढ़ो अपनी डायरी, अपना नामे अमल पढ़ो। कफा बिनफ्सिकल यौम अलैका हसीबा, आज अपना हिसाब तुम खुद करो। अगर वाकई वो हिसाब करने पर आ जाए, कभी एतराज़ किया है सर के ऊपर, साहब हमने लिखा पूरा था जो है वो टीचर ने नंबर कम दिया, अभी एतराज़ किया है? और अगर हम लोगों के साथ होता है ना, ए हमको नंबर कम मिला, आओ बैठो जांचो, हाँ ये तुमने ये लफ्ज़ ज़्यादा है, ये के ज़्यादा है, ये को ज़्यादा है, ये मैं ज़्यादा है, ये ना ज़्यादा है, वो आठ गलतियाँ निकाल के एक सवाल में तीन नंबर काट दिया, पाँच नंबर दिया तो दो हो गया। तो हम लोग अगर जाँचने पर आ जाएँ तो जिसको पाँच मिला है उसको दो हो जाता है। अगर अल्लाह वाकई बारीकी से जाँच दे हमारी डायरी तो क्या होगा, कोई बचेगा? लेकिन वो इतना करीम है, वो इतना रहीम है। बोर तो नहीं हो रहा है ना, किस्सा सुना दें। सलवात दर मोहम्मद, तो एक बड़ा बदमाश आदमी था, सुनिए आप, बड़ा बदमाश आदमी था, वो मर गया। जमात वालों ने कहा भाई इसके जो है वो कब्रिस्तान में नहीं दफन होना। पेश नमाज ने भी कहा भाई मैं नमाज नहीं पढ़ाऊंगा इसकी, यानी ना जमात उसका साथ देने को तैयार है ना मौलाना साहब, लेकिन जिसकी औलाद है, बाप है, तो औलाद तो बेचारी झेलेगी ना। खैर वो बाप को लेकर के गए अपना, वो कोई पहाड़ी वहाड़ी कोई कुटिया टाइप की दिखी, वहाँ देखा कोई आदमी है, कहने भाई साहब नमाज पढ़ा दीजिए। मैंने कहा हमको क्या आता है, कहा जो आता है वही कर दो, समझ गया। वो अल्लाह अकबर कुछ दो चार बार कहा, उसके बाद दफन कर दिया गया, बात ख़त्म हो गई। दूसरे दिन जो है वो बापू जो थे पेश नमाज साहब, उन्होंने जमात वालों से कहा भाई वो चलो उसके घर जिसका कल इंतकाल हुआ था, ना मैंने नमाज़ पढ़ाई ना तुम लोगों ने दफन होने दिया, चलो ज़रा घर गए। ए अपने बाबा को तुमने कहा दफन किया, वो फला जगह ले जा करके, जब यहाँ जो है कब्रिस्तान में नहीं दफन, तो वहाँ ले जाकर दफन कर दिया। नमाज किसने पढ़ाई? पता नहीं, वो वहाँ था, वो उसकी कुटिया थी, उससे कहा, उसको पता नहीं क्या पढ़ा दिया, पढ़ा दिया, कहा चलो उससे मिलना है। अरे पूरी जमात वाले मौलाना साहब बापू सब वहाँ पहुँच गए, तुमने इसकी नमाज़ पढ़ाई कहाँ का, क्या पढ़ाया का पता नहीं, मैं क्या जानूँ, मुझको क्या पता, मैंने अल्लाह अकबर जो कुछ दुआ हुआ थोड़ी याद पढ़ दिया। कहने लगा और क्या किया तुमने? इसलिए कि जैसा कि हम लोग जानते हैं वो आदमी ठीक नहीं था, उसको अजाब होना चाहिए था सख्त, लेकिन मैंने ये पेश नमाज साहब, लेकिन मैंने ख्वाब देखा है कि वो बड़ी अच्छी हालत में था, और उसमें वजह तुम हो, तुमने किया क्या है? कहने लगा साहब कुछ नहीं किया, जब वे सब चले गए दफन वफन करके तो मैं कब्र पर उसकी बैठ गया, तरस आ गया। मैंने कहा खुदा मैं गरीब आदमी हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है, एक ऊँट है बस, लेकिन इस वक्त भी अल्लाह अगर मेरे पास कोई मेहमान आ जाए तो मैं अपनी गरीबी को देखे बगैर वो ऊँट काट करके उस मेहमान को खिला दूंगा, ये तेरे बंदे का हाल है। ये भी बेचारा जो है वो तेरे पास पहुंचा, इसके पास कुछ नहीं है। अब बहरहाल तू अपने बंदे से तो बड़ा हाई है, देखे तू क्या करता है। ये एक इतनी सी दुआ कारामत हो गई, तो खुदा जो है ना, नमाज से जनाजा होती है सलवात बर मोहम्मद, नमाज जनाजा में ये फिक्रा पढ़ते हैं ना हम लोग, सब लोग मौलाना पढ़ते हैं, दोहराना है, आपके यहाँ तो माशाल्लाह प्रिंटेड है, होगा ना यहाँ भी प्रिंटेड होगा, देख अल्लाहुम्मा इन्ना ला नअलमु मिन्हु इल्ला, आपके जो है वो जमात का आदमी आपको पता नहीं कैसा था, है अच्छी तरह पता है ना, और उसके बावजूद जिंदगी भर बोलचाल नहीं थी, है मुकदमेबाजी अलग थी, और उसके बाद खड़े हो क्या कह रहे, ये आपकी नकल कर रहा हूँ, मौलाना साहब को तो याद है, आपकी बात है, अल्लाहुम्मा इन्ना ला नअलमु मिन्हु इल्ला खैरा, ये आप नमाज़ पढ़ रहे हैं झूठ बोल रहे हैं, आपको अच्छी तरह पता है कि ये चचा कितने बदमाश थे। आए अब उसके बाद अगर कोई, क्या नाम है आपका, अगर कोई आपसे पूछे मैं भाई आरिफ साहब ये क्या तुम नमाज के नाम पे झूठ बोल रहे थे, मैंने कहा मुझसे क्या मतलब है, मुझको तो ऐसे गुजराती में लिख के मिला है, किसने लिखा,
कहा वो जमात ने छपवाया, जमात के प्रेसिडेंट, कहाँ से छाप दिया तुमने? कहा तौजुल मसाइल में लिखा है। तौजुल मसाइल में किसने? कहा मर्जा ने लिखा। मर्जा कहा आपने कहाँ से लिख दिया? कहा हुक्म खुदा है। तो यानी अल्लाह झूठ बोलना सिखा रहा है? नहीं, उसके पीछे राज है। रिवायत कहती है कि अगर किसी इंसान के जनाजे पर 40 आदमी आ जाए और वो ये कह दें अल्लाहुम्मा इन्ना ला नअलमु मिन्हु इल्ला खैरा, खुदा मैं कुछ नहीं जानता इनके बारे में सिवाय खैर के, तो जानते हैं आवाज़ कुदरत क्या आती है? कद अजस्तु शहादातुकुम, हमने तुम्हारी गवाही एक्सेप्ट कर ली। और उसके बाद आवाज़ कुदरत आती है कि जो तुमको पता था तुमने आँख बंद कर ली, ठीक है। तो बहुत सा गुनाह इसका वो है जो तुम लोग भी नहीं जानते, मैं जानता हूँ। तुमको जो पता था तुमने कहा हम नहीं जानते, तो जाओ जो मुझको पता था मैंने उसको भी माफ़ किया। कुछ समझ में आया? अल्लाह इतना करीम है, अत्तायबो मिन ज़म्ब कमन ला ज़म्ब लह, गुनाहों से तौबा करने वाला जस्ट लाइक उसने गुनाह किया ही नहीं है, ऐसा माफ़ करता है खुदा। मुनाजात 15, 15 मुनाजातें हैं मफाती के शुरू में। पहली मुनाजात है जिसका नाम है मुनाजात उत्ताइबीन। उसमें इमाम फरमाते हैं इलाही इन कान नदमु अला ज़म्ब तौबतन, खुदा अगर अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होना यही तौबा है तो फ़इन्नी व इज़्ज़तुका मिनन नादमीन, खुदा तेरी इज्जत की कसम हम अपने गुनाह पर शर्मिंदा हैं। मतलब क्या हुआ? तौबा ना भी करो, खाली शर्मिंदा हो जाओ, अल्लाह तौबा काउंट कर लेता है। इन्नल्लाह युहिब्बु शाबत्ताइब, नहीं है कि अल्लाह माफ़ करता है, रिवायत कहती है अल्लाह तौबा करने वाले जवानों से मोहब्बत करता है। हज़ार बदमाशी करके आए हो या अल्लाह गलती हो गई, कोई बात नहीं है। इदा सअलका इबादी फ़इन्नी करीब अन्नी फ़इन्नी करीब, ए पैगंबर मेरे बंदे मेरे बारे में जब पूछे तो कह दूँ मैं अपने बंदों से बहुत करीब हूँ। उजीबु दावत दाए इदा दान, जब मेरा बंदा पुकारता है मैं उसकी पुकार को सुनता हूँ। कुल या इबादी अल्लज़ीन असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीआ, ए पैगंबर आप कह दीजिए जिन्होंने गुनाह की वजह से अपने नफ्सों पे जुल्म किया अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, अल्लाह तुम्हारा सारा गुनाह माफ़ कर देगा। ये सब छोड़िए, आपको नहीं एतबार हो रहा है, दुआए कुमैल पर तो एतबार है, है? और अभी रात ही पढ़ी होगी आपने दुआए कुमैल। दुआए कुमैल में लास्ट पेज पर एक फ़िक्रा है बिल्कुल ख़त्म होने से थोड़ा पहले, या सरीआर, सब लोग दोहराते भी हैं ना इसको, व्हाट्स मीनिंग ऑफ दिस सेंटेंस, या सरीआर रज़ा, आए हाँ जल्दी राज़ी होने वाले नहीं हैं, या सरीआर रज़ा, ऐ वो अल्लाह जो अपने बंदों से बहुत जल्दी राज़ी हो जाता। मौला फरमा रहे हैं कि अल्लाह अपने बंद और इतनी जल्दी राज़ी होता है ना, इतनी जल्दी राज़ी होता है कि सुनाऊँ आपको। शराब बैंड हो गई इस्लाम में, 40-40 साल से लोग पी रहे थे, 30-30 साल से लोग पी रहे थे। कोई बीड़ी पीने वाला उससे पूछिए कि हमें डॉक्टर ने मना कर दिया, फिर क्यों पीते हो? बच्चों से बचपने में बाप से छुपा के पीते थे, बच्चों से छुपा के पीते हैं, क्या बताएं छूट नहीं रही है। तो आप बीड़ी नहीं छोड़ पा रहे हो, बेचारे शराब कैसे छोड़ देते? तो अब बैंड हो गई शराब, छूट पा नहीं रही है, तो अंडरग्राउंड ब्लैक में। एक दिन एक चचा मियाँ, माफ़ कीजिएगा आपकी एज के रहे होंगे, बुज़ुर्ग आदमी समझिए आप, वो अपने सर के ऊपर शराब का बर्तन लिए चचा मियाँ जा रहे थे, सामने से पैगंबर को अरे बाप रे रसूलुल्लाह, अगर पूछ लिया तो फंसे, कैसे? सच बोलता हूँ तो फंसता हूँ, झूठ बोलता हूँ तो फंसता हूँ, पैगंबर को पता है। अब वो बेचारा उसी में लगा था, डर के मारे हालत ख़राब, बड़ी बेइज्जती हो जाएगी, बस दिल से एक बार कह दे आदमी या अल्लाह खुदा आज अपने नबी के सामने मेरी इज्जत बचा ले, मैं वादा करता हूँ अब नहीं पीऊँगा। एक बार आदमी अपने अल्लाह से वादा करके तो देखे और निभा के देखे, खुदा
आज अपने नबी के सामने मेरी इज्जत बचा ले, मैं वायदा करता हूँ अब शराब नहीं पी। तब तक रसूलुल्लाह आ गए। क्या है अब इनकी तो बेटा की हालत खराब। अब किताब में वीडियो थोड़ी बना है, हैं कि कैसे कहा होगा, लेकिन हम आप सोच तो सकते हैं ना, गड़बड़ा गया बेचारा। क्या है या रसूल अल्लाह सिर का है, अकल कह रही, इस तरह थोड़ी कहा होगा उसने, जो भी रहा हो अकल यही कह रही, घबरा गया। क्या है सिर का है, हटाओ। अब वो जो साहब ढक्कन हटाया गया, सरपोश हटाया गया, ठीक सही बोल रहा है सिर का है। अब जो रसूलुल्लाह ने सर उठाया तो देखा कि वो बूढ़ा वो चचा मियाँ रो रहे हैं। क्या बात, और मैंने पूछा सिर का है क्या है, तुमने कहा सिर का है, वाकई सिर का है, इसमें रोने कौन सी बात है। कहने लगा यार रसूल अल्लाह सही बताऊं ये सिर का नहीं था। अच्छा फिर ये शराब थी, तो आपको देख के डर गया था, मैंने खुदा से वादा किया या अल्लाह आज इज्जत बचा ले अब नहीं पीऊँगा, अल्लाह ने सिरका बना दिया। अब समझ में आया खुदा कितना अपने बंदों से कितनी जल्दी राजी होता है। हो गई ना बात। अब किस्मत अलग अलग है। क्या नाम बताया था आपने, आरिफ भाई, कितने बच्चे हैं आपके, एक हमारी तरह आप भी हैं, तो चलिए मैं अपनी मिसाल देता हूँ। वसी हसन साहब मर गए, अब क्या होगा मरने के बाद, अम्मा इत्तेफाक से अगर ज़िंदा रह गई तो एक हंगामा होगा, सारे भाई लोग फातिहा करवाएंगे, मजलिस करवाएंगे, है ना। उसके बाद अम्मा भी मर गई तो अब तो कोई याद करने वाला है नहीं, एक ही लड़का है, वो जानते हैं कैसे मजलिस करेगा आरिफ भाई। बापू आज जो है वो 24 जनवरी है, मेरे जो है वो वालिद के जो है वो इंतकाल के, 5 मिनट पढ़ दिया, मैं नमक पारे लेके आ रहा हूँ। साल में एक बार, समझ गए आप, 10 रुपए के नमक पारे पर फातिहा हम लोगों का हो जाएगा। वो भी कब तक होगा, 2 साल 4 साल 10 साल 20 साल। वो हुआ लड़का मर गया, अब पोता करेगा। हम अपने से पूछे, हम अपने दादा की कितनी मजलिस करते हैं या ईसा अलैहि सवाब करते हैं कि हमारा पोता करेगा। तो हम लोगों के मरने के बाद हमारे लिए दुआ कितने दिन होगी, अल्लाह इनसे खुश हो जाए, 2 साल 4 साल 5 साल 10 साल, है ना। जबकि अल्लाह अपने बंदों से बहुत जल्दी, बोलिए, राजी हो जाता। 40 आदमी खाली कह दें अल्लाह इसके बारे में हम सब कुछ नहीं जानते सिवाय खैर के, चलो कोई बात नहीं है, है ना। या सरी अर रजा, अल्लाह अपने बंदों से बहुत जल्दी राजी हो जाता है। तो हम लोगों का हाल तो यह है कि 2 साल 4 साल 6 साल 10 साल 20 साल, बस उसके बाद कोई हमारा नाम लेने वाला, बोलिए, नहीं होगा। कुछ लोगों की किस्मत बड़ी ज़बरदस्त है साहब, रसूलुल्लाह के बाद ही मर गए, कोई 2 साल के बाद मर गया, कोई 20 साल के बाद मर गया, 1400 साल हो गया मरे हुए लोगों को। और किस्मत इतनी ज़बरदस्त है क़िबला कि उस वक्त से लेके आज तक 1400 साल हो गए मरे कुछ लोगों को। पूरी दुनिया में करोड़ों मुसलमान हैं ना, जब नाम आता है तब पब्लिक दुआ करती है अल्लाह इनसे राज़ी हो जा, करती है नहीं करती है? गलत बात कह रहा हूँ, अल्लाह इनसे राज़ी हो जा, रज़ी अल्लाह अन्हो। 35 मिनट हो गए मजलिस शुरू हुए, आप घुमा रहे नचा रहे, अल्लाह राज़ी हो जाता है बहुत जल्दी, तौबा कर लो राज़ी हो जाएगा, शर्मिंदा हो जाओ राज़ी हो जाएगा, 40 आदमी खड़े होकर दुआ कर दें राज़ी हो जाएगा। अली से बढ़ के तो कुछ नहीं है, या सरी अर रज़ा, खुदा बहुत जल्दी। अगर किसी के लिए 1400 साल से करोड़ों मुसलमान 24 घंटा जब जबान पर नाम आ जाए तब दुआ अल्लाह राज़ी हो जा, अल्लाह राज़ी हुआ कि नहीं हुआ, बोलिए। ये बहुत ताज्जुब से देख रहा लड़का, हुआ कि नहीं हुआ, समझ रहे हो हम कहाँ की बात कर रहे हैं। अगर आपके पास 2 ऑप्शन है, अगर आप इसको मानते हैं कि वाकई खुदा सरी और रज़ा है, राज़ी हो गया, तब हम लोग फंस जाएंगे कि जब खुदा राज़ी हो गया तो हम बुरा कहने वाले कौन हैं, सीधी बात है ना भाई, अल्लाह राज़ी हो गया बात ख़त्म हो गई छोड़ो। और अगर हम कहते हैं अल्लाह राज़ी नहीं हुआ
तो आधे घंटे से पब्लिक को क्यों बेवकूफ़ बना रहे हो कि अल्लाह बहुत जल्दी राज़ी हो जाता है, अल्लाह बहुत जल्दी राज़ी हो जाता है। शिया बेचारे दोनों हाले फंस गए, नहीं फंस गए चचा, है कहा कि हाँ राज़ी तो फंसते हैं, अल्लाह राज़ी नहीं हुआ तो सही क्या है? अब एक सेकंड का जवाब सही यही है कि अल्लाह जल्दी राज़ी हो जाता है। शर्मिंदा हो जाओ राज़ी हो जाएगा, तौबा कर लो राज़ी हो जाएगा। समझ गए आप? 40 लोग कह दें एक आदमी ढंग का कब्र में आ जाए मौला टाइप का, काम हो जाएगा, अल्लाह राज़ी। लेकिन जिनको आप समझ के कह रहे हैं ना, 1400 साल नहीं 14,000 साल तक खरबों लोग चिल्लाते रहे अल्लाह राज़ी हो जा, अल्लाह राज़ी हो जा, अल्लाह ना राज़ी हुआ है ना राज़ी होगा। ये कौन सा चक्कर है भाई, एक छत पे दो हवा कैसी? ये मसल सुनिए, नहीं सुनिए, सलवात बढ़िया सुना दे, थोड़ा सा फ्रेश हो जाइए, लंबी हो जानते हो एक छत पर दो हवा सुनिए। तो साहब वो छत के दोनों तरफ जो है वो कमरा बनाता है जो भी था, तो एक तरफ बेटी दामाद थे, एक तरफ बेटा बहू था। तो अम्मा आई, बेटी दामाद वो बेटे बहू के, ए इतनी गर्मी में तुम लोग लिहाफ लिए हो? और वो साहब वहाँ से लिहाफ उठा लिया बहू के यहाँ से, इधर आ गई बेटी की तरफ, अरे बेटा इतनी ठंडक में एक ही लिहाफ लो, ये भी डाल लो। तो बहू थी बड़ी बजला संच, वो कहती है कुर्बान उस खुदा के जो एक छत पे दो हवा चलाता है, ये दो हवा नहीं है तो और क्या है? एक तरफ आप कह रहे हैं अल्लाह बहुत जल्दी राज़ी हो जाता है, एक तरफ कह रहे हैं साहब हजारों साल गुजर जाए ना राज़ी हुआ है ना राज़ी होगा, ये एक छत पे दो हवा कैसी है? कहीं एक छत पे दो हवा नहीं है, आप एक शर्त पैगंबर की है वो भूल गए हैं। उस शर्त को याद कर लिए समझ में आ जाएगा, वो शर्त क्या है? बेशक खुदा जल्दी राज़ी हो जाता है, शर्मिंदा हो जाओ राज़ी हो जाएगा। लेकिन पैगंबर ने क्या कहा? इन्नल्लाह यग़ज़िबु लिग़ज़ब फ़ातिमा व यरदा बिरज़ाहा, अल्लाह उसी से राज़ी होता है जिससे फ़ातिमा राज़ी हो जाए। अगर फ़ातिमा राज़ी नहीं है तो सारी दुनिया दुआ करती रहे न खुदा राज़ी हुआ है न राज़ी होगा। सलावात दर मोहम्मद, सीधी सी बात, कानून है हमारे पास। इससे इंसान हजरत सिद्दीक़े ताहरा की अजमत का अंदाजा करे, सारी दुनिया की दुआ एक तरफ, सिद्दीक़े ताहरा की रजा एक तरफ, और इसके लिए भी बीबी ने वो तरीका अपनाया, इसलिए कि एक से एक लोग हैं। लीपा पोती कह रही वो सब खत्म हो गया, वो तो माफी हो गई, वो तलाफी हो गई, बात खत्म। बीबी ने कहा क़यामत तक तुमको गढ़ने तो नहीं देंगे हम, जो चाहो गढ़ लो, मगर ये गढ़ नहीं सकते हो कि फातिमा राज़ी हो गई थी। उसके लिए क्या तरीक़ा अपनाया शहज़ादी ने? अली आए, बस या अली आप गुस्ल दीजिएगा, आप कफन पहनाइएगा, आप हनूत कीजिएगा, आप दफन कीजिएगा, ये सारा काम रात में कीजिएगा, मेरे बच्चे छोटे हैं, कमसिन हैं, अभी कल माँ से जुदा हुए, नाना से जुदा हुए हैं, आज माँ से जुदा हो जाएंगे, अली मेरे बच्चों पर आवाज़ बुलंद मत करना। ये सब हो गया ना, एक वसीयत इसमें मेन है, अली जिन लोगों ने मुझे सताया है वो मेरे जनाजे में शरीक ना हो। मैं समझता हूँ ये वसीयत ही इसीलिए है शायद कि कल को कोई ये गढ़ने ना पाए कि अरे वो तो रहमतुल्लिल आलमीन की बेटी थी और उनका क्या कहना, तो आप देख नहीं रहे इमाम हसन अलैहिस्सलाम को कैसा शाम वाला गाली बकरा है और वो माफ़ कर दिया, आप देख नहीं रहे इमाम हुसैन को जो हुर घेर के ले आया उसको इमाम हुसैन ने माफ़ कर दिया, क़यामत तक के लिए अलैहिस्सलाम बना दिया, अरे उनकी माँ फातिमा ज़हरा वो नहीं माफ़ करेंगी? ये गढ़ने ना पाओ तुम लोग, इसलिए वसीयत में ये फ़िक्रा फरमाया शायद कि अली जिन लोगों ने मुझे सताया है वो मेरे जनाजे में शरीक ना हो। अल्लाहु अकबर, यहाँ तक कि शहज़ादी की शहादत हो गई, गुस्ल दिया गया, कफन पहनाया गया, जनाजा तैयार हो गया। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया हलुम्मु तज़व्वदु मिन उम्मकुम, आओ माँ का आखिरी दीदार कर लो,
دونوں شہزادے آگے بڑھے, بچے آگے بڑھے. فہنت و نادت و صاحت و مدت یدیہا و ضمہما الی صدرہا ملیہ. بندے کفن ٹوٹ گئے, دونوں ہاتھ برآمد ہوئے. بی بی نے اپنے بچوں کو آہستہ سے کلیجے سے لگا لیا. امیر المومنین علیہ السلام قسم کھا کے فرما رہے ہیں, خدا کی قسم, جس وقت بچے ماں کے کلیجے سے لپٹ کے بیان کر رہے تھے, زمین و آسمان کے درمیان سے میرے کان میں آواز آ رہی تھی, کوئی کہہ رہا تھا علی بچوں کو ماں سے الگ کر دو, فرشتوں میں کہرام برپا ہے. جنازہ تیار ہو گیا, اللہ اکبر. اب جنازہ نکلنے کی بات ہے. دیکھیے فطرت کیا ہے, چاہے جتنی تاخیر ہو جائے تدفین میں, چاہے جتنی تاخیر ہو جائے جنازہ نکلنے میں, آدمی جب انتقال ہوتا ہے نا تو روتا ہے, تڑپتا ہے, گریا کرتا ہے, پھر دھیرے دھیرے تھک جاتا ہے, چپ ہو جاتا ہے, کام کی مصروفیت. لیکن چاہے جتنا تھک گیا ہو, خاموش ہو گیا ہو, جس وقت جنازہ گھر سے نکلنے لگتا ہے, خاص کر کے ماں کا, ہے کوئی جو اولاد کو رونے سے روک سکے؟ ہے کوئی جو بچوں کو چیخنے سے منع کر سکے؟ آپ بتائیے انصاف سے. فاطمہ جیسی ماں کا جنازہ نکل رہا ہے, امام حسن حسین علیہم السلام, ان کو چیخنا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ ان کو تڑپنا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ لیکن مجبوری کیا ہے؟ غم تو کہتا ہے کہ تڑپو, غم تو کہتا ہے کہ چیخو, لیکن حالات کیا ہیں؟ اماں کی وصیت ہے یہ لوگ جنازے میں شریک نہ ہوں. اگر ہم جنازے کے ساتھ روتے ہیں, چیختے ہیں, تڑپتے ہیں, تو ممکن ہے کان میں ان کے آوازیں چلی جائیں اور یہ آ کے شریک ہو جائیں, اماں نہیں چاہتی ہیں. لہذا غم کہتا ہے تڑپو, مصیبت کہتی ہے چیخو, حالات کہتے ہیں آواز بلند نہیں ہونا چاہیے. لہذا روایت اب جانتے ہیں کیا کہتی, آگے آگے ماں کا جنازہ جا رہا ہے, پیچھے پیچھے امام حسن و حسین گریبان میں منہ ڈالے ہوئے, آہستہ آہستہ سسکتے ہوئے ماں کے جنازے کے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں. آ گئے بقیع میں. آپ لوگ گئے ہوں گے, بہت سے جنازوں میں شرکت کی ہوگی, ہے نا؟ ایک عورت کو دفن کرنے کے لیے کتنے آدمی چاہیے کم سے کم؟ ایک سرا, اوپر کی بات کر رہا ہوں, ایک سرانے ہوگا, ایک پائتی ہوگا, دو تو یہ ہو گئے. بعض جگہوں پہ یہ ہے کہ بیچ میں کپڑا لگا کر کے درمیان, تین محرم تو یہ چاہیے اوپر آپ کو, اور کم از کم قبر کے اندر دو لوگ چاہیے. پانچ محرم آدمی چاہیے نا کم از کم ایک خاتون کو دفنانے کے لیے. اس تنہائی میں, تاریکی میں میرا مولا کیا کرے, اس تاریکی میں بتاؤں, اللہ اکبر. اللہ اکبر. روایت کہتی ہے کہ بی بی اتنا کمزور ہو گئی تھی, اس قدر کمزور ہو گئی تھی کہ کسی کی ضرورت نہیں تھی. روایت کہتی ہے مولا کائنات نے صدیقہ طاہرہ کا جنازہ بچوں کی طرح اکیلے ہاتھ پر لے لیا, لے کے قبر کے پاس آئے. اب کس کو اتار دے قبر میں؟ امام حسن کو؟ ہاں, امام حسین کو؟ کہتے لگتا ہے رسول اللہ کو اس مشکل کا احساس تھا, دو ہاتھ پیغمبر کے ہاتھوں کی شبیہ برآمد ہوئے. یا علی لاؤ میری امانت, مجھے واپس کر دو. مولا کائنات نے فاطمہ کو سپرد لحد کیا, قبر برابر ہو گئی. بس ایک سوال اور سوچ لیجئے, جب حسن و حسین نہیں رو سکتے تھے تو کیا مولا روئے ہوں گے دل کھول کے؟ ہاں, اور اگر مولا رونے لگے تو زینب کو کون چپ کرائے گا؟ ہاں, امام حسین کو کون چپ کرائے گا؟ لیکن اب تو فاطمہ دفن ہو گئے نا, اب تو کوئی خوف نہیں ہے. کہتے ہیں جب دفن کر چکے تو مولا کائنات قبر فاطمہ پر بیٹھ گئے, رخ کیا قبر پیغمبر کی طرف, فرماتے ہیں سلام ہو یا رسول اللہ آپ پر میری طرف سے اور آپ کی بیٹی کی طرف سے جو آپ کے پاس پہنچی ہیں, یہ آپ کو بتائیں گی آپ کے بعد ہمارے اوپر گزری کیا ہے. کہتے کہتے ایک مرتبہ مولا کا صبر کا بندھن ٹوٹ گیا. فرماتے ہیں قلا یا رسول اللہ ان صفیت کا صبری, یا رسول اللہ آپ کی چہیتی کی جدائی اب علی سے برداشت نہیں ہو رہی. عباس آئے مولا کے چچا, سمجھا کے بازو تاما, پکڑا کے گھر لے.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. انا للہ و انا الیہ راجعون. خدا ہماری اس عزا کو قبول فرما, مزید عزائے اہل بیت کی توفیق کرامت فرما. یا اللہ بحق فاطمہ زہرا ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو بخش دے, ہمیں اعمال خیر کی توفیق کرامت فرما. ابھی نماز کے بعد مولانا نے اعلان کیا جناب مرحوم اللہ غریق رحمت کرے القمی صاحب کے انتقال, مجھ کو نہیں پتا تھا جو ہے, تو اپنے بزرگوں کو ذہن میں رکھ کے اور اس ذاکر اہل بیت عالم دین کو ذہن میں رکھ کر کے میں بھی پڑھتا ہوں, میرے ساتھ آپ بھی دہرائیے ان لوگوں کے ایصال ثواب کی نیت سے. اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد. پروردگار سورہ حمد و توحید و صلوات کا ثواب مرحوم مولانا مغفور القمی صاحب اور یہاں جو اس مجمع میں مومنین موجود ہیں ہم سب کے بزرگوں کی روحوں تک پہنچا دے, ان کے گناہوں کو بخش دے, جوار معصومین میں جگہ کرامت فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.